हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इस लैपटॉप में NVMe SSD से अपग्रेड करेंगे। यह लैपटॉप का मॉडल नंबर डेल स्प्रॉन 5570 है। इसमें हम WD Green NVMe SSD लगाएंगे। यह 250 GB की SSD है। तो चलिए हम इसे इंस्टॉल करते हैं। इसके लिए हमें कुछ टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी। लैपटॉप के बैक साइड में इस तरह से करना है। यहाँ पर हमें सारे स्क्रू को 1 बाय 1 खोलना है। उसके बाद इसके बैक पैनल को निकालना है। इसके लिए हम इस टूल का इस्तेमाल करेंगे। इसका बैक पैनल खुल चुका है। इसे साइड में रखते हैं। ये NVMe की स्लॉट है। इसके कवर को हमें खोलना है। ओके, इसके अंदर पहले से 16 GB की SSD लगी हुई है, जो कि आज के समय ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने के लिए काफ़ी नहीं है। इसे हम साइड में रखते हैं। अब हम नई वाली 250 GB की SSD अनबॉक्स करते हैं। इसमें से कुछ गाइड निकलते हैं जो कि हमारे कोई काम की नहीं है। उसके बाद इसके SSD को निकालते हैं। यहाँ पर इसे कुछ इस तरह से इसे लगाना है। ओके, उसके बाद हमें वापस बैक पैनल को लगा देना है। फिर वापस हमें सारे स्क्रू को 1 बाय 1 टाइट कर देना है।
ओके दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।